शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। हेलो फ्रेंड, आज हम बनाते हेलीकॉप्टर पेपर के हेलीकॉप्टर। चलो बनाते हैं, कैसे बनाते देखते। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड कमेंट एंड सब्सक्राइब कीजिए। ये जो पिटा है ना, ये मैं नहीं हूं। ये मेरे जैसा दिखने वाला एक बंदा है, इसीलिए। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? देख। अच्छा बेटे, टिकटॉक ये हो।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?